हमने क्या आगे इंसान पीछे हेलीकॉप्टर बनत रहा और चले गए कुछ देख अपना साथ बड़े अमरजीत भाई और पीछे भी बहुत सारा लोग बात हुई इनका से अमरजीत भाई और इनका से सबके बारे में जाना है ना। हमारे पढ़ाई 0 क्लास बटे विदेश गए विदेश से हम नहीं कालबा हम यूसुफ और स्वागत भाई एक और वीडियो में। सुबह आज की इस वीडियो में हमने के जाए वाला बा इंसान बरौली क्षेत्र के एगो बेलसड़ गांव बा वो गांव में और वहाँ पे बनाता लो 2 जना मिल के हेलीकॉप्टर। तो वीडियो के लास्ट तक देख लो, आई होप कि मज़ा बहुत है। तो क्या आगे बा इंसान पीछे हेलीकॉप्टर बनत रहा और चले गए कुछ देखलिए और बात भी करिए। तो चलो लो तो यहाँ से एंट्री करने के बाद देख सकते लो काफ़ी सारा चीज़ के काम भइल बा और अभी बाकी चीज़ बहुत चीज़ बाकी बा। ये अपना साथ बड़े अमरजीत भाई और पीछे भी बहुत सारा लोग बात हुई इनका से। हमारे को रिक्वेस्ट बहुत छोटा सा, अगर 10 मिनट अगर तारा पास टाइम हो गए तब भी वीडियो को देखा। कैसे वीडियो में बहुत ही अच्छा टॉपिक्स कवर भइल बा। वीडियो के लास्ट तक देखा, थोड़ा सा 10 मिनट टाइम निकल के वीडियो के देखना। तो चलो लोग देखने वाला अमरजीत भाई और इनका से ये सब के बारे में जाना ली। तो भाई कब से काम करता है? ये 6-7 महीने से काम करता है, मतलब लगभग 8 महीने से। और 8 महीने में इतना तैयार हो गया? ये 8 महीने में इतना तैयार नहीं किया, 8 महीने में तो हमको जो हेलीकॉप्टर बना के उड़ा चुकी थी। अच्छा, मगर वो क्या बोलबा कि जब हम काम कर ले बनी तब कोरोना के लेके लॉकडाउन के लेके सामान ना मिले ऐसे इतना टाइम लग गया। अच्छा, ये जुगाड़ बस सारा इनमें घर पे ही आकर मशीन वगैरह सब कुछ घर पे ही लगे? हाँ, वो मशीन टोटल हम अपने हाथे बने ले बनी है ना, हमें कोनो रेडीमेड होता है। कितना दिन में तब आशा कितना दिन में उड़ा सकते हैं? देखिए ये बार हमारे लगे पैसा की कमी बा, जितना पैसा रहे उतना हम लगा चुके है ना। अगर जो पैसा हमारे लगे हो जाए तो मतलब 10 से 15 दिन में हम कुछ टाइम लेके हम पूरा करते हैं। फुल की भी दिखेगा? हाँ, फुल कर। तो यहाँ पे सारा चीज़ लागल बा और यहाँ पे सीट कितना आदमी बैठ सकेला? इसमें 6 आदमी बैठी, 6 सीटर है ना, 6 आदमी बैठी, कंडक्टर सीट है। ये चीज़ में बहुत अच्छा चीज़ लागल बा, देख सकते लोग। और ये काफ़ी अच्छा चीज़ बा। हमें पायलट सीट बाटे, वो स्टीयरिंग बा, वो क्लच प्ले लीवर बाटे ना, वो गियर बॉक्स है। अपन मीटर वोटर पर लगे। अच्छा, ये पर मीटर वगैरह लगावे के बाकी बा जी। बाकी चीज़ लोग दिखाई था आगे मीटर वगैरह फिट है। और ये जो शीशा जो बा शीशा फिलिंग, हाँ ये शीशा में ऐसे लगे बने और ऊपर शीशा के ऊपर पानी बा। अच्छा, यानी कि स्क्रैच बच्चा ना करो सन, ऐसे हम नहीं की बदल। ये चीज़ तो हो गई। और एसी के बाटे। अच्छा, लाइट वाला सारा काम हो गया। कैमरा लाइट एसी के सब पीटी कर ले। एसी के बाकी बा, बाकी लाइट के कैमरा के हम वायरिंग कर चुके हैं। एक ऊपर लोहा बाकी, एक ऊपर और भी कुछ ना, एक ऊपर जापानी चादर बाटे टाटा के हम है ना, और बाकी फिनिशिंग हम कर देंगे। अच्छा, एक जना तारा संगे और ही रहूँगा। हाँ, धर्मेंद्र जी सबसे ज़्यादा हम धर्मेंद्र जी के बहुत धन्यवाद कहें कि हमारा के साथ और साथ देता नहीं। जब तक ले हेलीकॉप्टर में जितना दिन काम लगी वहाँ के हमारे साथ दें। अच्छा, वो यही गाँव के ना, वो माधोपुर के हैं। अच्छा, माधोपुर के ये बड़ा नहीं थे, चल गए बनी घर रहती तो हम काम कर लीजिए। पूरा दिन काम होता है? जी, पूरा दिन काम। माधोपुर हेल्प करते रहे साथ में बड़ा शुरू से हेल्प। बताओ, पेट्रोल से चले लगे डीजल से? नहीं, पेट्रोल से चली ना डीजल से चली।
हम जितना चैनल माध्यम से लोग आइल बा, चैनल वाला आइल बनी हो तो सब में हम बतैले बा का चीज़ से मतलब हम चलाए ये अपन राज बा। अच्छा ये सीक्रेट बा, सिगरेट रख ले बनी तो वो दिन बतावल जाए कि का चीज़। अच्छा फिर भी एक अगर डेट डिसाइड कर लो बनू कि ये दिन तक ले उड़ा दें। हाँ, जब भी हमारा हेलीकॉप्टर तैयार हो जाती है तो पूरा अपना मीडिया भाई लोग को हम बुलाएं और बुला के 4-5 दिन पहले ओकरा के एगो डेट फिक्स कर दिए कि हे डेट तारीख के हम एकरा के उद्घाटन करें। अच्छा ये अपना पर्सनल खातिर बनेले बड़ा या गवर्नमेंट के दे देबो फिर बना ना ई ना हम अपन पर्सनल बनैले बानी ना गवर्नमेंट खातिर बनैले बानी एगो हम हुनहार बानी। हम दिखावा चाहते हैं कि हम अपने बिहार में अपना भारत में हम बना के दिखा दें। अच्छा ये थॉट कहाँ से आई, मतलब कि कहाँ से सोचल कि एकरा के जहाज हम बना सकें? देखिए हम तो शुरू से मतलब कहता नहीं है कहें कि शुरू से मतलब हम फास्ट हम डीजल मैकेनिकल आदमी है ना। गरीबी की वजह से हम पढ़ाई ना कर पाई है ना। हमारा पढ़ाई 0 क्लास बटे विदेश गई, विदेश से हम मैंने ओकरा बाद से पापा से मम्मी से कहबे कहीं कि हमारे हेलीकॉप्टर बने तो ये बात। अच्छा वो लोग का कहलो जब कहला कि हेलीकॉप्टर बनाए तो उनका लोग का रिएक्शन रहे? रिएक्शन मतलब ये रहे कि इतना रुपया कहाँ से आई। तो हम मम्मी पापा से जीत करनी, भैया लोग से जीत करनी, बाबूजी हमरा के मरले रहनी है ना। तो कुछ मने हमरा अच्छा ना लगल, मैंने क्रोध हमरा अंदर बैल क्रोध मैंने ये प्रति ना बैल कि हमरा के मार कहे देनी, हमरा ये प्रति बैल कि हमरा काला के सपना के पानी फेरते रहे। हाँ तो फिर भी पापा हमार भैया लोग हमारे साथ देहनी लो तो हम एगो छोटा बना के इंटरव्यू लेनी हम देखनी। एक बार हमारे गाँव वाला लोग भी और मम्मी पापा भाई बहन सबको हमारे सपोर्ट करें। सपोर्ट करेगा चाहता ओकरा हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाए भाई के अकाउंट नंबर और उमें जाके भाई के अकाउंट पे कुछ ट्रांसफ़र कर सकते लो जहाज़ बनाए खातिर। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, बैंक के अकाउंट और IFSC कोड जो भी मैं डिस्क्रिप्शन में मिल जाए। इससे बात करके बहुत अच्छा लगा और जितना भी गांव के लोग बा और अदर भी गांव के लोग आइल बा उनका लोग से बात करके बहुत अच्छा लगल। और सो गाइस ये वीडियो के यहीं तक और भाई के जितना भी हो सके 1 रुपये से लेके 1000, 2000, 10,000, 2 रुपये, 100 रुपये जितना भी होके सपोर्ट कर लो कि इनकर जहाज़ जनवा के जल्दी से जल्दी तैयार हो जाए। और तार लोग के हमारा वीडियो के थ्रू देखे के मिली जहाज़ अगर तैयार हो जाता तो उड़े वाला भी सीन। तो बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में बा, इनकर अकाउंट नंबर, IFSC कोड जो कुछ भी बा लिंक डिस्क्रिप्शन में बा। भाई के जाके कुछ ना कुछ सपोर्ट कर लो, कुछ ज़रूर सपोर्ट कर लो और भाई के जहाज़ बने में कुछ मदद कर लो। कैसे कि जितना कुछ रहा उनका पास खेत वगैरह वगैरह सब कुछ ख़त्म हो गई बा, बेच दिले बड़न यही सब में। और हमरा से जितना हुए हम उनका के दे के आइल बनी और वीडियो में हम ना देखी कैसे कि ये हमारा अच्छा ना लगे, लेकिन हम तार लोग बता देता नहीं। और बाकी तुम लोग सपोर्ट कर लो, वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लो ताकि दूसरों को भी पता चले। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लो, खाली शेयर और लाइक कर लो, बस कुछ ना, सब्सक्राइब वगैरह कुछ नहीं करके खाली शेयर कर लो। फिर मिलें अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय।